एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम देखेंगे कि जो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का जो टाइपिंग टेस्ट आ रहा है उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन देखेंगे और मैं आप सबके सारे डाउट्स क्लियर करूंगा। तो ये जो पिछली बार जो टाइपिंग टेस्ट के लिए बच्चे क्वालिफाई हुए थे उनके पास जो एडवाइजरी सुप्रीम कोर्ट वालों ने ईमेल की थी एक उसकी कॉपी है। इसमें उन्होंने क्लियर सारी चीज़ें मेंशन की थी जो इस बार भी रिज़ल्ट आने के बाद आपको ईमेल पे मिलने की उम्मीद है। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट वालों ने क्लियर लिखा हुआ था दैट देयर विल बी अ पैसेज ऑफ 650 वर्ड्स फॉर द इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट ऑन कंप्यूटर ऑफ 10 मिनट्स ड्यूरेशन। मतलब आपको 650 वर्ड मिलेंगे और क्वालिफाइंग मिनिमम स्पीड थी 35 वर्ड्स पर मिनट आफ्टर डिडक्शन ऑफ मिस्टेक्स। और जो मिस्टेक थी वो सिर्फ 3% अलाउड थी। तो इस बार भी सेम होने के चांसेस हैं। और रही बात स्टॉक्स की, तो इस वाले पेज में आप फोर्थ पॉइंट पढ़ें। इन द टाइपिंग टेस्ट द फॉर्मूला ऑफ काउंटिंग ऑफ स्टॉक्स इंक्लूडिंग स्पेस बार विल बी ऑन एन एवरेज ऑफ 5 की डिप्रेशन फॉर ईच वर्ड एंड मैक्सिमम 3% मिस्टेक्स ऑफ टोटल वर्ड टाइप। तो सपोज़ करें आपने ए स्पेस द लिखा है तो वो सिर्फ एक वर्ड ही काउंट होगा। मतलब 5 की डिप्रेशन होंगी तो उसको एक वर्ड काउंट किया जाएगा। और जो मैक्सिमम मिस्टेक हैं वो 3% ही अलाउड हैं। इससे ज़्यादा अगर आप करेंगे तो आपकी जितनी मर्जी स्पीड हो आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। और एक पॉइंट और दिया था सुप्रीम कोर्ट वालों ने कि इफ़ द कैंडिडेट कंप्लीट द पैसेज ऑफ 650 वर्ड्स बिफोर 10 मिनट ड्यूरेशन द कैंडिडेट हैज़ टू इमीडिएटली प्रेस एंड टाइपिंग टेस्ट। क्योंकि पिछली बार जैसे देखा कुछ बच्चों की स्पीड 75-80 थी तो उनको अपना टाइपिंग टेस्ट एंड करना ज़रूरी है। क्योंकि इस वाले में आपकी स्पीड के अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेंगे। अगर आप सिर्फ क्वालिफाई करते हैं तो आपको 50 में से सिर्फ 25 मार्क्स ही मिलेंगे। और एक और चीज़ है कि अगर आपकी मिस्टेक जो हैं वो 3% हैं तो आप क्वालिफाई हैं। अगर 2% हैं तो उनमें भी मार्क्स का अलग अलग हैं, उसमें भी डिफरेंस है। अगर आप दो हैं जिसमें एक की टाइपिंग स्पीड 35 है और उसकी मिस्टेक 3% है और एक है जिसकी 100% एक्यूरेसी है तो उनके मार्क्स में भी फ़र्क आएगा। मतलब हर चीज़ जो है हर चीज़ के मार्क्स हैं इसमें। और एक और चीज़ पढ़िए, द पैसेज ऑफ 650 वर्ड्स विल बी डिस्प्लेड ऑन द अपर हाफ। तो ये तो मोस्टली चीज़ मतलब मोस्टली बच्चों को ये चीज़ पता होगी कि भाई ऊपर वाले हाफ में आपको आपका पैराग्राफ मिलेगा और नीचे वाले में टाइपिंग। तो अगर अपनी अभी से अपनी टाइपिंग शुरू कर दें, जिसकी टाइपिंग स्पीड अभी कम है, जैसे मैं खुद अभी तैयारी कर रहा हूँ तो इसीलिए मैंने ये 2022 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी ये मैंने एक अपने दोस्त से ये ईमेल जो उसके पास आई थी इसकी कॉपी मांगी थी जो मैं आप सबको भी दिखा रहा हूँ। और इसमें पहली चीज़ जैसे पिछली बार क्वालिफाई हुए थे इस बार भी सेम क्वालिफाई होने की उम्मीद है। सुप्रीम कोर्ट ने कोई लीगल नोटिफिकेशन या कुछ वो नहीं दिया है कि भाई इस बार कट ऑफ होगी। तो इस बार भी अगर आप 50% से अबव हो, जो 100 में से 50 हैं और जो कंप्यूटर के 25 में से 12.5 हैं, अगर आप ये दोनों क्राइटेरिया कंप्लीट कर रहे हैं तो अपनी टाइपिंग शुरू कर दें। क्योंकि अगर कल को कुछ यूट्यूब चैनल्स पे ये हो रहा है कि भाई कट ऑफ होगी, अगर नहीं हुई और अगर आपने तैयारी नहीं की तो आप बहुत पछताओगे। और इसमें बहुत अच्छी तैयारी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि इसकी टाइपिंग इजी नहीं है। अगर आपकी स्पीड मान लो अगर 100 भी है, अगर आपकी मिस्टेक 3% से ज़्यादा होगी तो यू विल नॉट क्वालिफाई। और जो जैसे मेरी खुद की स्पीड थी अभी 35-36 आ रही थी लेकिन उसमें एक्यूरेसी कंप्लीट थी 100%। तो अगर स्पीड बढ़ा रहा हूँ तो एक्यूरेसी कम हो रही है, तो ये बेसिक चीज़ है। अगर हम अभी मेरी स्पीड जो आज के दिन है 47-48 है लेकिन मेरी एक्यूरेसी 92-93 आ रही है, तो हमें पहले स्पीड बढ़ानी है। एक्यूरेसी खुद कम होगी लेकिन एक बार स्पीड बढ़ जाएगी, हम उस कॉन्टीन्यूस उस स्पीड पे अपना एग्ज़ाम अपना टेस्ट लगाते रहेंगे तो एक्यूरेसी भी धीरे धीरे ठीक होती रहेगी। तो डोंट पैनिक कि आपकी एक्यूरेसी नहीं आ रही है, पहले अपनी स्पीड पे ध्यान दें। अगर आपकी स्पीड ही 34 रहेगी तो आपका टेस्ट चेक भी नहीं होगा। तो पहला क्राइटेरिया जो इसका है वो है स्पीड का। तो फर्स्टली फोकस ऑन योर स्पीड एंड देन फोकस ऑन योर एक्यूरेसी। अगर और कोई डाउट हो तो यू कैन कमेंट। थैंक यू सो मच।